नमस्कार, मैं डॉक्टर हरप्रसाद फ्रॉम ग्लोबल हेल्थ स्पाइन जॉइंट एंड लेजर सेंटर। और आज हमारे साथ अमित भाई है जो कि जबलपुर एमपी से है। और इनको 1 साल पहले कोविड हुआ था। कोविड की वजह से इनको सीवियर निमोनिया हुआ और निमोनिया की वजह से इनको स्टीरॉयड के मेडिसिन लेना पड़ा, तो जिसके वजह से पोस्ट कोविड एवास्कुलर नेक्रोसिस डेवलप होने लगा इनमें। और स्टार्टिंग के पीरियड में इनका डायग्नोसिस, इन्होंने काफ़ी डॉक्टर्स को दिखाया और डायग्नोसिस नहीं हो पाया और सभी लोगों ने इनको बैक पेन के मेडिसिन वगैरह देते रहा। और जिससे क्या उनका स्टेज जो है बहुत फास्टर उसमें ग्रो करने लगा। फिर बीच में इन्होंने कुछ आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट वगैरह भी करवाया, जिससे 3-4 महीना और डिले हो गया। राइट नाउ इसका जो स्टेज है वो 4 3 पे है, काफ़ी डिटोरेट हो चुका है और मसल पार्ट बिल्कुल ही डैमेज हो चुका है और काफ़ी सीवियर पेन है इनको और चलने में काफ़ी दिक्कत होता है। तो कोविड इटसेल्फ जो है ये वास्कुलर नेक्रोसिस कर रहा है। और जो लोग को कोविड हुआ है और स्टीरॉयड इंड्यूस किया है उनको वास्कुलर नेक्रोसिस और फीमोरल हेड होने का काफ़ी हद तक चांसेस रहेगा। अगर आप लोगों को इस तरह का पेन हो रहा है, कमर में पेन फील कर रहा है या हिप जॉइंट में पेन फील कर रहे हैं आप लोग, तो उसमें नज़रअंदाज नहीं करना है और इसको बहुत इमीडिएट आपको दिखाना चाहिए। इमीडिएट इसका एक्सरे MRI होना चाहिए। ऐसा नहीं है नॉर्मल पेन होगा जो कहीं से मेडिसिन लेके खाते रहे हैं, क्योंकि ये प्रोग्रेसिव डिजीज है। विदिन 3-4 मंथ्स के अंदर ही वो स्टेज चेंज हो जाते हैं और बोन लॉस होने लगते हैं। तो अमित भाई से जानते हैं इनका कोविड के बाद कैसे कैसे हुआ है इनको। जी मेरे को पिछले साल सितंबर में कोरोना हुआ था और कोरोना होने के बाद डॉक्टर ने मेरे को कोरोना से तो मैं ठीक हो गया, स्टेरॉइड वगैरह दिया, मैं ठीक हो गया, मैं घर आ गया। फिर मार्च में अचानक मेरे को पेन होना चालू हो गया। तो पेन होने से मैंने 4-5 डॉक्टर को दिखाया, तो कोई ने दवाई दी, कोई ने पेन किलर दिया, बोले कि कुछ नहीं है, आपको ऐसी दर्द है, आप दवाई लो, आराम करो, जाओ घर में। मैं देख फिर बाद में मैंने MRI करवाया तो उसमें मेरे को एवियन का प्रॉब्लम आया। फिर मेरे को एवियन का प्रॉब्लम जब आया तो मैं उसके बाद उन्नाव में आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट के लिए गया। उस समय मेरा स्टेज काफ़ी कम था, मैंने वहाँ करवाया तो मेरा 3 महीने वहाँ पर वेस्ट गया और 3 महीने वेस्ट जाने के बाद मेरा स्टेज बढ़ गया। फिर मेरे को यूट्यूब के माध्यम से डॉक्टर हरप्रसाद का पता चला कि लेजर टेक्नोलॉजी से ठीक होता है। फिर मैंने सभी का ओपिनियन लिया यहाँ का कि यहाँ का सब अच्छा है, ट्रीटमेंट होता है और आराम लग जाता है। फिर मैं डॉक्टर साहब से संपर्क करा और मैं यहाँ हल्द्वानी आया। तो मेरा सभी से ये कहना है कि जिनको भी कोविड हुआ है, स्टेरॉइड जिनने भी लिया है, उनको दर्द हो रहा है, पेन हो रहा है, तो उसको नज़रअंदाज ना करें और जल्दी से जल्दी उसका MRI करवाएं। और उसका एवियन का प्रॉब्लम हो सकता है और जल्दी से जल्दी आके यहाँ दिखाएं। तो कोविड इटसेल्फ वास्कुलाइटिस करते हैं, जो कैपिलरीज फ्लो होता है उसको बंद कर देते हैं, बहुत जल्दी उसको डैमेज कर देते हैं कोविड की वजह से। अभी बहुत सा दिक्कत होने लगा, लोगों को जॉइंट पेन बढ़ गया है, लोगों को सेक्रोलाइटिस हो रहा है बहुत ज़्यादा, और ये वास्कुलर नेक्रोसिस भी हो रहा है। लंग्स डैमेज तो हो ही रहा था और साथ साथ ये वास्कुलर नेक्रोसिस भी एक बहुत बड़ा दिक्कत हो रहा है। तो वी हैव मोस्ट एडवांस टेक्नोलॉजीज, वी आर डूइंग फ्यूमरल एंजियोजेनेसिस। और हमारे गुजारिश है जो अर्ली स्टेज में इसका ट्रीटमेंट करा लेना चाहिए, बहुत ही अर्ली। जितना अर्ली आप कराएंगे उसमें परसेंटेज ऑफ बोन लॉस बहुत कम होता है। सेकेंड एवं थर्ड स्टेज तक बोन लॉस कम होता है, उसके ऊपर बहुत मुश्किल होता है बोन को रिकवरी करना, बहुत टाइम लगता है बोन को रिकवरी करना। तो इसलिए आप वो जितना अर्ली स्टेज में करा लेंगे, हाथों हाथ आपका नेक्रोसिस प्रोसेस स्टॉप हो जाते हैं इस टेक्निक से। सो यू आर डूइंग द फ्यूमरल एंजियोजेनेसिस, मोस्ट एडवांस टेक्नोलॉजी है और आपको कोई मेडिसिन लेने की जरूरत नहीं पड़ता, ना तो कोई ऑपरेशन की जरूरत है। थैंक यू सो मच।